हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे सर्दी और खांसी के 10 आसान और घरेलू इलाज के बारे में। सर्दियों का मौसम आते ही सर्दी और खांसी कॉमन प्रॉब्लम बन जाती है, लेकिन कुछ घरेलू उपायों को यूज करके आप इनसे नेचुरल तरीके से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हल्दी दूध की। हल्दी दूध एक पुराना और इफेक्टिव उपाय है सर्दी और खांसी के लिए। रात को सोने से पहले एक गिलास दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाएं और इसे कंज्यूम करें। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो इन्फेक्शन को दूर करने में मदद करती हैं। अदरक और शहद का कॉम्बिनेशन भी काफ़ी पावरफुल होता है। अदरक को थोड़ा सा क्रश करें और इसे फ्रेश हनी के साथ मिक्स करें। इसका एक छोटा चम्मच दिन में 2 बार लेने से सर्दी और खांसी में आराम मिलता है। तुलसी और काली मिर्च का काढ़ा भी सर्दी के लिए बहुत इफेक्टिव होता है। 5 से 6 तुलसी के पत्ते, एक छोटा टुकड़ा अदरक और 4-5 काली मिर्च को पानी में अच्छे से उबालें। इसे छानकर गरम पिएं। ये चाय गला खोलने और कंजेशन कम करने में मदद करता है। साल्ट वाटर गार्गल एक सिंपल और इफेक्टिव उपाय है। थोड़े सा गर्म पानी में नमक मिलाएं और इसे दिन में 2 बार गार्गल करें। ये गला साफ करने और शोर थ्रोट से छुटकारा पाने में मददगार है। लहसुन सर्दी और खांसी में इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। 1 से 2 लहसुन के कलियां को क्रश करके हनी में मिक्स करें और खाएं। ये वायरल इन्फेक्शन को दूर करने में मदद करता है। स्टीम इनहेलेशन से नेसल कंजेक्शन और ब्रीथिंग में बहुत आराम मिलता है। थोड़ा सा पानी उबालें और उसमें यूकेलिप्टस ऑयल के कुछ बूंदे डालें का भाप लें और नोज ब्लॉक से छुटकारा पाएं। 2 से 3 लौंग को दिन में 1 बार चबाएं। लौंग में एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो खांसी और गला खराब में आराम देती हैं। मूली का रस भी खांसी और सर्दी के लिए बहुत अच्छा घरेलू उपाय है। एक छोटी मूली को क्रश करके उसका रस निकालें और दिन में 2 बार पिएं। ये कंजेशन और सर्दी में बहुत हेल्पफुल है। ग्रीन टी में हनी मिलाकर पीने से सोर थ्रोट और कंजेशन में आराम मिलता है। ये एंटीऑक्सीडेंट रिच ड्रिंक इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाती है। सर्दी और खांसी के दौरान कोल्ड ड्रिंक्स और ठंडी चीज़ें से दूर रहें। ये सिम्टम्स को बढ़ाते हैं और आराम देने में दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ आसान और नेचुरल घरेलू उपाय जो आप घर पर ही ट्राई कर सकते हैं सर्दी और खांसी के लिए। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही हेल्थ टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें।